टेन प्लेयर चार जर्नी में एसी में आया टाइम में आप जरूर कोशिश जो प्लेयर्स है जो कि मेरा कुछ दिन से कैडेट नेशनल चैंपियंस नेशनल ताइक्वांडो चैंपियनशिप का जो मेडल विनर्स लोग का फेलिसिटेशन प्रोग्राम यहाँ में ऑर्गेनाइज किया गया है और जो ऑर्गेनाइजर लोग हैं उन लोग लास्ट नेशनल गेम्स के गोल्ड मेडलिस्ट लोग हैं जो ऑर्गेनाइजर लोग हैं और हमको टोटल 5 गोल्ड और 3 सिल्वर हम लोग को मिला है और हम लोग अभी आने वाला जूनियर नेशनल चैंपियनशिप जो महाराष्ट्र में होने जा रहा है उसमें ज़्यादा ध्यान दे रहा है और 1-2 महीना का अंदर में सीनियर नेशनल ताइक्वांडो चैंपियनशिप भी होने वाला है और वो सीनियर नेशनल ताइक्वांडो चैंपियनशिप जो है वो क्वालिफाइंग राउंड भी होगा जो आने वाला नेशनल गेम्स के लिए। तो अभी हमारा अरुणाचल ताइक्वांडो एसोसिएशन जो अंडर द लीडरशिप ऑफ लिखा रोबिन किपा कहा एंड तारक दोतांग एंड द बोरिक पामो एंड ऑल मेनी सपोर्टर दे आर डूइंग वेरी गुड जॉब एंड हम लोग बहुत सिस्टमेटिकली काम कर रहे हैं जिस ढंग से प्लेयर्स लोग को कोचिंग दे रहा है उसका रिजल्ट दिखाई दे रहा है। तो प्रॉपर ट्रेनिंग करने के बाद प्रॉपर कोचिंग करने के बाद में हम लोग ने लास्ट 2 ईयर्स से जो नेशनल में भेजने शुरू किया तब से हमारा परफॉर्मेंस बढ़ते जा रहा है और आप कभी ताइक्वांडो का हिस्ट्री में ऐसा नहीं हुआ इतना सारा मेडल हमने लास्ट 1 ईयर में जीता है। नॉर्थ ईस्ट ओलंपिक गेम्स में बोलो नेशनल ताइक्वांडो चैंपियनशिप बोलो एंड नेशनल गेम्स इज द टॉप इवेंट टॉप लेवल ऑफ द गेम्स इन इंडिया। सो उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए प्लेयर्स को दे हैव टू एक्यूमुलेट मिनिमम रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ पॉइंट्स फॉर द मेडल्स देन ओनली दे आर क्वालिफाइड टू टेक पार्ट इन द नेशनल गेम्स। So, very surprisingly, we have got a lot of players qualified for the national games. And not only the qualification, they have also got, so many medals. Gold medals, silver medals, and both in the Koyurgi and the Pumse. So, we are, our systematization of the training is perfect. And we hope that in the near future we will sign in the national and the international, and we hope that we will be in top 3 in the in our country, and not only in the country but our players are up to the standard of international. Unfortunately, last time those player who got qualified, who got selection for the Asian Games could not go. Then there was about 2-3 also in the standby. This time also we'll have the same standard. And Taekwondo Federation of India is working very hard to get resolve the problem or the issues in the international level. And then we will come back to our original position, and then we are hoping that this coming Asian Games we will try to get our players in that Asian Games. Yes. See, it is true. See, the result is the proof. We got more medals than Manipur. Definitely, they will have that feeling. And once upon a time, our player was thinking like that. Against Manipur, and now Manipur also started thinking about us, our player, that yes, the Arunachal means the opponent, tough opponent. So not only Manipur, I just gave you an example that is Manipur. So because when we talk about sports, so Manipur names come,
That is what I have taken the name of Manipur. Not only Manipur, maybe Mizoram, maybe Karnataka, maybe UP or any of the states. So we, our players are tough opponent to all the states. And this time, see, we have not got any silver, bronze medal this time also. We got three bronze, silver medal and then five gold medal. Means eight of them reached to final. And five got gold medal means, you know, success rate is 70 to 80%. So we are doing very well. And I have firm belief that we'll get into the higher level of championship. Not only in India and also in the international level. I mean, देखो इसमें ऐसा है स्टेट लोग हम लोग को कोचिंग कैंप के लिए उसके बाद यहाँ से आना जाना जो भी टेन टीयर होता है जो एसी में थ्री एसी मतलब स्लीपर में टिकट हम लोग को प्रोवाइड करने के लिए रीइंबर्समेंट के लिए वो करते हैं तो रीइंबर्समेंट अभी जैसे कि मेरा हम लोग का बच्चा लोग अभी खेल के आया तो रीइंबर्समेंट के लिए हम लोग फिर अप्लाई करेंगे तो इसमें ऐसे है कि स्टेट गवर्नमेंट हम लोग का साथ देते हैं क्योंकि रीइंबर्समेंट जब अप्लाई करता है तो हम लोग को देता है ना जैसे कि स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ अरुणाचल उसमें हम लोग डायरेक्टर सर लोग है उसके बाद ये डिपार्टमेंट ऑफ स्पोर्ट्स में है सर लोग उन लोग हम लोग को काफ़ी साथ देते हैं बस हम लोग का अभी एक ही चीज़ है कि स्टेट गवर्नमेंट से अगर हम लोग को चाहिए बोलने से एक ही चीज़ है इस मीडिया माध्यम थ्रू से हम वही बोलना चाहेंगे कि अगर अभी हम लोगों के पास में हॉल कमी है हम लोगों के पास इक्विपमेंट कमी है तो ये सब भी अगर हम लोग को देता है तो हम लोग का अभी बच्चा जो अचीवमेंट करके आया है उसे और ज़्यादा अचीवमेंट कर सकते हैं जैसे कि हम लोग को प्रैक्टिस हॉल चाहिए ईटानगर में हम लोग का प्रैक्टिस हॉल नहीं है तो हम लोग ढूंढता है लेकिन उसमें बहुत सारा ऐसे हॉल लोग है जो ऑफिशियल लोग है कोई बड़ा बिजनेसमैन लोग है या फिर कोई कॉलोनी का आदमी लोग है सेक्टर का कुछ लोग है उन लोग एक कमेटी बना के एक एक हॉल को बना के लेके रखा हुआ है जो कि हम लोग सोचता है कि उस हॉल में वो भी खेले और हम भी खेलें तो इस टाइप का अगर स्टेट गवर्नमेंट डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन जो है अगर ऐसा प्रोविजन करता है तो वेल एंड गुड वैसे तो हम लोग के पास में नहीं है।